स्वागत है द न्यूट्री चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज हम बात करेंगे हमारे OnePlus के OnePlus 8T के बारे में, जो कि हमारा लेटेस्ट डिवाइस है और आपको ये मिल जाता है डिवाइस 43,000 के प्राइस में। अब इस बजट में अगर हम देखें तो हमारे पास कंपटीशन में बहुत सारे डिवाइसेस आ जाते हैं, जैसे कि Asus की तरफ से ROG 3 आता है, एप्पल की तरफ से हमारा 10R आता है, Realme की तरफ से हमारा X50 Pro आता है, Vivo की तरफ से X50 Pro आता है, Samsung की तरफ से S10 Plus आता है, उसके बाद Xiaomi की तरफ से Mi 10 और Mi 10T Pro आते हैं। तो इतने सारे डिवाइसेस के बीच में ये हमारा डिवाइस कैसा है ये मैं आपको बताऊंगी आज इसी वीडियो में। सारी चीजें बताऊंगी इस फोन के बारे में और क्या आपको इस बजट में इस डिवाइस को कंसीडर करना चाहिए या नहीं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को करते हैं स्टार्ट। साथ ही अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो फटाफट से चैनल को करें सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी। इस बार मैंने ये रिक्वेस्ट चाइनीज में करी है ताकि OnePlus तक पहुंच ही जाए। जो इनका सेल्फी कैमरे का सेंसर है वो हमारा इतना क्रॉप्ड सेंसर है कि बिल्कुल भी वीडियोस आप नहीं ले सकते। पहले कई बार मैंने रिक्वेस्ट करी थी, अभी तक उस पर कोई भी एक्शन नहीं लिया, मुझे लगा शायद पहुंची नहीं है, तो इस बार चाइनीज में करके देखते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये आप देख सकते हैं हमारा सेल्फी कैमरा जो है, इसको जैसे ही आप वीडियोस में स्विच करेंगे आपका सेंसर जो है वो कितना क्रॉप हो जाता है। अब आज के डेट में अगर हम देखें तो सेल्फी कैमरों से बहुत सारे लोग वीडियोस लेते हैं, अपनी व्लॉगिंग करते हैं और उसमें इस सेंसर के साथ बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा। मतलब अगर सॉफ्टवेयर बेस वाला भी अगर वाइड एंगल एक डाल देते तो भी काफी ठीक हो जाता, लेकिन इतने से एंगल के अंदर एक्चुअल में बिल्कुल मजा नहीं आएगा वीडियो लेने में। और देखा जाए तो ये हमारा 40,000 रुपए के बजट का डिवाइस है, तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है OnePlus से इसको चेंज कर दो। और वैसे भी अगर हम बैक कैमरा का सेंसर देखें या फ्रंट कैमरे का सेंसर देखें, आपको ये 1.5 साल पहले Redmi के डिवाइसेस में हमें देखने को मिला था 15,000 रुपए के बजट में जो आते थे। अभी तक आप यही चला रहे हो, मतलब ये हमारा बिल्कुल लेटेस्ट डिवाइस है और इसमें भी यही सेंसर मिल रहा है। मेरे हिसाब से अपग्रेड होना चाहिए था हमें आज के टाइम में। जो हमारे इस बजट में डिवाइसेस हैं, मतलब उनके अंदर अगर हम बात करें तो हमें 108 के ये बड़े वाले सेंसर मिल रहे हैं। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना बड़ा सेंसर हमें इसके अंदर मिल जाता है। और कंपटीशन में जब इतनी तगड़ी चीज आ रही है तो आपको भी देनी चाहिए अपने फोन के अंदर। तो सबसे पहले हम इसके कैमरा की ही बात कर रहे हैं। फ्रंट में हमें मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, जिसके अंदर आपको IMX471 का सेंसर मिलता है। और बैक में हमें मिलता है क्वाड कैमरा सेट, जिसमें मेन कैमरा है हमारा 48 मेगापिक्सल का, जिसके अंदर आपको मिलता है IMX586 का सेंसर, उसके साथ 16 मेगापिक्सल का हमारा वाइड एंगल, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का हमारा मोनोक्रोम लेंस। यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ फटाफट से इसके कैमरा की हमारी कुछ सैंपल्स। ये आप देख सकते हैं, सबसे पहले सेल्फी कैमरा की हम बात कर रहे हैं। सेल्फी कैमरा में मैंने काफी सारे मोड्स में पिक ली थी और पिक्स के अंदर हमारे स्किन टोन है वो काफी अच्छे से मेंटेन कर रहा है कैमरा। उसके साथ आप देख सकते हैं कलर्स जो है वो भी हमारे काफी सही आए हैं, थोड़े से बूस्टेड हैं, ब्राइट पिक्स आ रही है हमारी। और बुके मोड के अंदर आपका एज डिटेक्शन जो है वो भी एकदम क्रिस्प आ रहा है। हालांकि जब मैंने सनलाइट में यहाँ पे शॉट लिया तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो कैमरा है वो काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रहा था, मतलब एक्सपोजर को, वाइट बैलेंसिंग को, कंट्रास्ट को मेंटेन करने में यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। तो सेल्फी कैमरा एक्चुअल में मुझे इस डिवाइस का ज्यादा बढ़िया नहीं लगा बजट के हिसाब से। मतलब इस बजट के अंदर जो हमें डिवाइसेस मिलते हैं उनका सेल्फी कैमरा बहुत अच्छा है, उस हिसाब से इसका काफी नीचे आता है। मतलब सिर्फ हमारा जो iPhone 10 आ रहा है इसका कैमरा मुझे अच्छा नहीं लगता सेल्फी वाला, तो इससे ऊपर ये आता है, उसके बाद ये सारे आते हैं, तो इसमें इतना मजा मुझे नहीं आया। वैसे OnePlus के ही कंपैरिजन में अगर मैं बात करूं तो हमारा जो ये OnePlus Nord आता है, अगर आप इन दोनों के सेल्फी कैमरा की पिक्स को अगर कंपेयर करेंगे तो Nord की पिक्स आपको ज्यादा बढ़िया लगेंगी। इसके बाद आगे अगर मैं आपको बैक कैमरा के पिक सैंपल्स दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले 48 मेगापिक्सल का हमारा जो मेन कैमरा है, मतलब उसके अंदर हमारी जो डिटेलिंग है वो हमें बहुत ही अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अगर पिक्स को जूम किया है तो भी हमारी पिक्स के बैक साइड में सारी डिटेलिंग अच्छी आ रही है, एक्सपोजर को अच्छे से मेंटेन कर रहा है। इसके साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं वाइड एंगल हमें मिलता है 123 डिग्री का। इसके बैक साइड में भी हमारी डिटेलिंग अच्छी है, एक्सपोजर अच्छे से मेंटेन कर रहा है।
मतलब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक चीज नोटिस करने वाली है कि हमारी जो बैक कैमरा की पिक्स हैं वो हमारी थोड़ी सी अंडर सैचुरेटेड है। मतलब यहीं पे मैंने जो सेल्फी कैमरा की पिक्स ली थी तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डिफरेंस, सेल्फी कैमरा के अंदर कलर्स हमारे एकदम ब्राइट से आ रहे हैं। मतलब जो मैंने ड्रेस पहना है वो मेरा ब्लैकिश लग रहा है और लिपस्टिक भी मेरी बिल्कुल बढ़िया नजर आ रही है अच्छे कलर में। लेकिन यहाँ पे बैक कैमरा की जो पिक है उसके अंदर मेरी ब्लैकिश ग्रे सी लग रही है मेरी ड्रेस, और उसके साथ जो मेरी लिपस्टिक है उसका कलर भी काफी डल आ रहा है। मतलब ये चीज मुझे अच्छी नहीं लगी कि कैमरा कलर वाइज जो है हमारा बैक वाला वो काफी ज्यादा डल है हर एक मोड में। इवन बुके मोड में यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि पिक के अंदर एज डिटेक्शन तो हमारा काफी सही आ रहा है, उसके साथ बैकग्राउंड ब्लरिंग भी आपको काफी अच्छी मिल जाती है, लेकिन पिक के अंदर ब्राइटनेस आपको देखने को नहीं मिलेगी कलर्स वाइज, तो अंडर सैचुरेटेड लगेगा आपको इस डिवाइस का कैमरा। और नाइट कैमरा की अगर मैं बात करूं तो ये आप देख सकते हैं मैंने नाइट पिक ली थी इस डिवाइस से, और थोड़ा सा भी आप अगर जूम करेंगे तो आपको बहुत ही ज्यादा नॉइज देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे भी मुझे एक्चुअल में इस डिवाइस का कैमरा जो है वो इतना बढ़िया नहीं लगा। इसके साथ अगर हम वीडियोग्राफी की बात करें तो यहाँ पे बैक कैमरा का वीडियो सैंपल आप देख सकते हैं जिसमें स्टेबलाइजेशन तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। मतलब एकदम स्मूथ वीडियो लग रहा है, फोकसिंग भी काफी अच्छी आई है इसके कैमरा की, और जरा भी मुझे डिवाइस के कैमरा में लैगिंग फील नहीं हुई जब मैंने पिक्स क्लिक करी काफी सारी या वीडियोस क्लिक करी। ये चीज मुझे काफी सही लगी। और वीडियो सैंपल आप यहाँ पे देख सकते हैं सेल्फी कैमरा का जो कि क्रॉप्ड सेंसर है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसके अंदर हमारे स्किन टोन को काफी इवन लग रहा है इसका कैमरा, और उसके साथ एक्सपोजर को भी काफी सही तरीके से मेंटेन कर रहा है। ओवरऑल देखें तो ये हमारा जो OnePlus 8T है इसका जो कैमरा है वो मुझे इतना बढ़िया नहीं लगा बजट के हिसाब से। मतलब कुछ कमियां बैक कैमरा में है, कुछ कमियां फ्रंट कैमरे में है। तो ओवरऑल कैमरे वाइज अगर आप इस डिवाइस को खरीदना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से इसके लिए ना जाएं, इसकी जगह बहुत सारे और डिवाइसेस हैं जिनके अंदर आपको बढ़िया कैमरास मिल जाएंगे। अब आगे बात कर लेते हैं हम डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में। परफॉर्मेंस की बात करें तो आपको टॉप टॉच परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी इस डिवाइस में, क्योंकि आपको मिल जाता है Qualcomm Snapdragon का 865 2 GHz का ऑक्टा-कोर प्रोसेसर, और इसके साथ आपको मिलते हैं Adreno 650 के ग्राफिक्स। मतलब परफॉर्मेंस देखी जाए तो डिवाइस की हमारी बहुत ही सॉलिड निकल के आती है क्योंकि फ्लैगशिप प्रोसेसर हमें मिलता है। इसका Antutu स्कोर भी आप देख सकते हैं हमारा 5,85,000 आया है। हालांकि यहाँ पे मुझे लग रहा है कि जैसे हमारे OnePlus 8 के अंदर हमें सेम Qualcomm Snapdragon का 865 प्रोसेसर मिल रहा था, वही सेम चीज यहाँ पे नहीं देनी चाहिए थी, क्योंकि ये हमारा नया मॉडल है, अभी जस्ट लॉन्च हुआ है, तो इस हिसाब से इसके अंदर 865 प्लस मिलना चाहिए था। मतलब दिया जा सकता था लेकिन आपको 865 ही मिलता है। इसके साथ आपको वैसे इस डिवाइस के अंदर जो OS मिलता है वो है हमारा ऑक्सीजन OS, जो कि आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा। बहुत सारी कस्टमाइजेशंस आपको इसके अंदर मिल जाती हैं। मतलब नियर स्टॉक एंड्रॉयड वाला आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, और एंड्रॉयड 11 का आपको इस डिवाइस में सपोर्ट मिलेगा। इसके साथ अगर मैं प्राइस की बात करूं तो हमारे इसके दो वेरिएंट आते हैं। मेरा जो डिवाइस है ये है मेरा 12 GB रैम 256 GB इंटरनल मेमोरी वाला, जो कि हमारा 46,000 का है। और इसके अलावा जो दूसरा वेरिएंट है वो है हमारा 8 GB रैम 128 GB इंटरनल मेमोरी वाला, जो कि है हमारा 43,000 का। मेरे हिसाब से अगर आप इस डिवाइस को लेना ही है तो आप इसके 46,000 रुपीज वाले डिवाइस को लें, क्योंकि उसके अंदर ये है कि आपको सिर्फ 3,000 रुपए में इंटरनल मेमोरी डबल मिल रही है, रैम भी बढ़िया मिल रही है 12 GB वाली, तो वो लेना ज्यादा बेटर रहेगा। अब इसके साथ आगे अगर हम बात करें डिवाइस की गेमिंग के बारे में, तो पहले तो आपको डिवाइस के अंदर गेम मोड मिल जाता है, फिनेटिक मोड मिल जाता है, जिसके अंदर आपको बहुत सारी सेटिंग्स मिल जाती हैं। मतलब बैकग्राउंड नोटिफिकेशंस को ऑफ करने के लिए, अपनी 4D वाइब्रेशंस को बढ़ाने के लिए, तो ऐसे काफी सारे फीचर्स हैं जो कि मैं आपको बताऊंगी इसके गेमिंग टेस्ट में। वैसे देखी जाए तो गेमिंग मैंने जितनी भी इस डिवाइस में करी है, आपको परफॉर्मेंस जो है वो बहुत ही स्मूथ मिल जाती है, गेमिंग में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन गेमिंग करते समय आपको हीटिंग इशू देखने को मिलता है या नहीं, वो आपको पता चलेगा इसके गेमिंग टेस्ट में। इसके बाद इस डिवाइस के अंदर हमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, जिसमें आपको एकदम स्मूथ एनिमेशंस देखने को मिलेंगे। अभी मैंने इस डिवाइस को जैसे कुछ ही देर यूज किया है, तो उसके अंदर मुझे इस डिवाइस में थोड़ा बैटरी ज्यादा कंज्यूम होती हुई लगी है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। मैं जल्द इस डिवाइस का रियल लाइफ बैटरी ड्रेन टेस्ट कर दूंगी और आप उसमें देख सकेंगे कि कितनी हमारी बैटरी लगती है अगर 120 पे हम सेट करके रखते हैं डिवाइस को।
इसके साथ वैसे आगे अगर हम बात करें डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में, तो हमें मिलता है इसके अंदर 6.55 इंच का हमारा फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले, जो कि जिसके अंदर आपको फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन मिलती है। और आप देख सकते हैं डिस्प्ले हमारा बहुत ही ब्राइट वाइब्रेंट है और आपको पंच होल डिजाइन मिलता है इसके डिस्प्ले के अंदर। और डिवाइस के अंदर आपको जो है बीजल्स काफ़ी कम मिलते हैं, चिन साइड भी हमारा बहुत ही थिन है। और आपको देख सकते हैं आप मूवीज वीडियोस देखने में आपको कलर्स जो है वो एकदम बढ़िया ब्राइट वाइब्रेंट से लगेंगे, मजा आएगा डिस्प्ले वाइज तो डिवाइस को यूज करने में। इसके साथ डिवाइस की अगर हम ऑडियो आउटपुट की भी बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो मेरा वीडियो चल रहा है इसके अंदर साउंड इफेक्ट भी हमें काफी तगड़े मिल रहे हैं। साउंड बढ़िया आ रही है। आपको डिवाइस के अंदर मिल जाता है डॉल्बी एटमॉस साउंड, जिसके अंदर आप म्यूजिक को भी बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे। इसके साथ आपको वैसे डिवाइस के अंदर 3.5 mm हेडफोन जैक नहीं मिलता, तो इस चीज का बिल्कुल ध्यान रखें। और ना ही बॉक्स के अंदर कोई कनेक्टर या ईयरफोन्स मिलते हैं। इसके साथ आगे अगर हम बात करें डिवाइस की बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर हमें 4500 mAh की बैटरी मिल जाती है। बैटरी बैकअप कैसा है 120 हर्ट्ज के साथ, वो तो आपको मिलेगा इसके ड्रीम टेस्ट में। लेकिन चार्जिंग की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक मेजर हाईलाइट है डिवाइस के साथ, हमें मिलता है 65 वॉट का फास्ट चार्जर, जो कि आपको डिवाइस को फटाफट से मजेदार तरीके से चार्ज कर देगा। चार्जिंग टेस्ट करके देखेंगे, मैं आपको बताऊंगी कि कितना टाइम लगता है। और वैसे बॉक्स के अंदर चार्जर के साथ आपको टाइप सी केबल भी मिल जाती है। इसके बाद डिवाइस की अगर हम डिजाइन की बात करें तो इस डिवाइस के अंदर हमें मिलती है ग्लास बॉडी मेटल फ्रेमिंग के साथ, और हाथ में होल्ड करने में डिवाइस आपको काफी प्रीमियम और सॉलिड फील देगा। आप देख सकते हैं स्टाइलिश लुक दे रहा है हमारा ये सिल्वर कलर में, और मैट फिनिश आ रही है बैक साइड में, जो कि बढ़िया सा इफेक्ट देगी आपके हाथ में होल्ड करने में डिवाइस को। और उसके साथ फिंगरप्रिंट्स हमारे मैट फिनिश पे काफी कम नजर आते हैं, तो उस हिसाब से आपको डिवाइस को ऐसा नहीं कि बार बार क्लीन करना पड़ेगा, लुक वाइज स्टाइलिश लगेगा। लेकिन जैसे कि फ्लैगशिप फोन है, आपको डिवाइस के अंदर फ्लैगशिप फीचर्स जो होते हैं हमारे वो नहीं मिलते। मतलब जैसे कि हमारी IP68 रेटिंग हो गई, या वायरलेस चार्जिंग या वायरलेस रिवर्स चार्जिंग, ये फीचर इस डिवाइस में मिसिंग है। इसके अलावा इस डिवाइस के डिजाइन के अंदर हमें मिल जाता है राइट साइड में पावर बटन के ऊपर एक स्लाइडर, जो कि एक शॉर्टकट है अगर आपको फोन को जल्दी से वाइब्रेशन पे या साइलेंट करना है। मतलब OnePlus फैंस को तो ये काफी पसंद आता है। उसमें आपको कोई अलग से हाईलाइट कलर नहीं मिलता, लेकिन अलग से एक टेक्सचर मिल जाता है। सो गाइस, ये था हमारा OnePlus 8T, जिसके बारे में मैंने आपको सब कुछ बता दिया। और एक्चुअल में अगर हम देखें तो हमारा ये OnePlus 8T है, ये हमारा OnePlus 8 है, और दोनों डिवाइसेस हमारे बिल्कुल सेम ही हैं। सिर्फ इसके अंदर हमारे पास जो चार्जिंग है वो हमें 65 वॉट की मिल जाती है। बाकी परफॉर्मेंस वाइज अगर हम देखें या जनरली देखें तो कोई मेजर अपग्रेड आपको देखने को नहीं मिला। मतलब मेरे हिसाब से कैमरा को अपग्रेड किया जा सकता था, परफॉर्मेंस को अपग्रेड किया जा सकता था, लेकिन ये सब चीजें आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। और OnePlus 8 जो है हमारा, वो हमारा 40,000 रुपए के प्राइस में आपको मिल जाता है। तो सिर्फ चार्जर बड़ा निकाल के ये डिवाइस नया लॉन्च किया गया है, बाकी सब कुछ सेम है। एक्चुअल में बस लॉन्च करना था तो कर दिया है, वैसे डिवाइसेस में ज्यादा कोई डिफरेंस है नहीं। सो गाइस, ये था मेरा आज का वीडियो। आप लोग मुझे जरूर कमेंट करिएगा कि आपको ये डिवाइस कैसा लगा, क्या ओपिनियन है आपका इस फोन के बारे में, कमेंट जरूर करिएगा। सो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।